हेलो ऑल केमिकल एस्पायरेंट्स, हाउ आर यू ऑल डूइंग। सो आज हम डिस्कस करेंगे कि जब भी आप सीवी बना रहे हैं, क्या सीवी में आपको अपनी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ डालनी चाहिए या नहीं चाहिए। रिकमेंड एक्चुअली कि अगर आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल कर रहे हैं और ऑनलाइन एप्लीकेशन में आपसे एयरलाइन ने रेज्यूमे के साथ साथ पासपोर्ट और फुल लेंथ फोटोग्राफ्स अपलोड करने के लिए बोला है, देन ऑफ कोर्स सीवी में कोई फोटोग्राफ डालने की जरूरत नहीं है, बिकॉज आप ऑलरेडी वो फोटोग्राफ साथ दे रहे हैं, राइट। हाउएवर, अगर एयरलाइन ने आपसे कोई भी फोटोग्राफ नहीं मांगी है ऑनलाइन एप्लीकेशन में, देन ऑफ कोर्स आप अपने सीवी में फोटोग्राफ लगा सकते हैं। जब भी आप ऑफलाइन जाते हैं, दैट इज योर वॉक इन इंटरव्यू और ओपन डे एंड असेसमेंट डे, अगर इन सिनेरियोस में आपसे पासपोर्ट साइज या फुल लेंथ फोटोग्राफ मांगी गई है सीवी और इन्विटेशन के साथ, then of course you don't need to put any photograph on your CV. On the other hand, अगर नहीं मांगी गई तो आप अपनी CV में फोटोग्राफ लगा सकते हैं। तो I hope that makes it clear. One advice I would like to give it to you, जो भी फोटोग्राफ आप अपनी CV में डाल रहे हैं, please make sure कि वो फोटोग्राफ्स जो है thoroughly professional. Now saying it should be professional means कि आपने उस फोटोग्राफ में प्रॉपर बिजनेस अटायर डाला हो और प्रॉपर ग्रूमिंग की हो। Business attire girls के लिए is like your skirt with your blazer and shirt. For boys it's trousers with shirt and blazer. And make sure कि जो आपकी grooming हो, it should be in a such a way कि आप reflect करें उस airline के cabin crew, जिस airline के लिए आप apply कर रहे हैं। That really matters a lot. Okay, so I hope everything is clear. Any other questions, please comment and I will try my best to answer you. Have a great day. Good luck for your interviews.